और ये क्या, ये सारी भेड़ बकरी आके हमारे खिलौनों को छेड़ रही हैं। और ये क्या, कुछ गाड़ी कुछ बकरियां तो हमारे इन खिलौनों को ये क्या लात मार के निकलती। तो बच्चों हम लोग इधर से जा रहे थे तो हमने देखा एक एरोप्लेन क्रैश हो गई, नीचे गिरी पड़ी है। तो आप जगह को देख सकते हो दोस्तों, कितना खराब जगह है। और इस खराब जगह में ये एरोप्लेन हमें गिरी पड़ी मिली है। तो हमें सबसे पहले क्या करना होगा, इस गिरी हुई प्लेन को एक सेफ जगह में लेके जाना होगा। और इस एरोप्लेन को सेफ जगह पे लेके जाने के लिए मैं अपने कुछ गाड़ियों को बुलाऊंगा, जो इस गाड़ी को यहाँ से हटाने के लिए अपना फुल पावर देगी। तो चलो। तो बच्चों, तुम्हारा मामू जिस गाड़ियों की बात कर रहा था वो गाड़ी ये चारों है। एक ये बड़ी वाली ट्रैक्टर है, और ये की पीली वाली ट्रैक्टर है, और ये अपने मुन्ना भैया, और ये अपने सबसे दमदार गाड़ी जिसका नाम है हरी वाली मॉन्स्टर ट्रक। ये चारों गाड़ी जाके उस एरोप्लेन को खींच के निकालेगी। अब हम लोग इस गाड़ियों को सबसे पहले उस एरोप्लेन के पास ले जाएंगे और उस एरोप्लेन को हटाएंगे। और ये क्या, ये सारी भेड़ बकरी आके हमारे खिलौनों को छेड़ रही हैं। और ये क्या, कुछ गाड़ी कुछ बकरियां तो हमारे इन खिलौनों को ये क्या लात मार के निकलती जा रही है। आप लोग देख सकते हो। लगता है इन भेड़ बकरियों को हमारा खिलौना बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा है। देखो ये वाली ट्रैक्टर तो गिर गई है बच्चों, और बाकी भेड़ बकरियां सब भाग रही हैं। तो बच्चों, ये सारी गाड़ियां अब निकल पड़ी हैं एरोप्लेन को उठाने के लिए। आप देख सकते हो चारों कैसे एक साथ जा रही हैं उस एरोप्लेन को उठाने के लिए। और ये रही अपनी ट्रैक्टर। तो बच्चों, अपनी चारों गाड़ियां अब एरोप्लेन के पास पहुंच चुकी हैं, और ये अब अपना पावर दिखाना चालू करेंगे। क्या ये गाड़ियां उसको उठा पाएंगी, देखते हैं वीडियो में। तो बच्चों, इन चारों गाड़ी में सबसे पहले अपना ट्रैक्टर इसे खींच के देखेगा कि क्या ये इसको खींच पाएगा। अब ये अपना फुल ट्राई कर रहा है खींचने के लिए, क्या ये एरोप्लेन को खींच पा रहा है। लेकिन ये क्या, ये तो अपनी तरफ से पूरा ट्राई दे रहा है, लेकिन ये बिल्कुल भी एरोप्लेन को क्लिक नहीं उठा पा रहा है। और ट्रैक्टर अपनी तरफ से देखो फुल ट्राई कर रहा है, लेकिन कुछ भी नहीं हो पा रहा है इससे। और ये क्या, फाइनली में ये लास्ट में ट्रैक्टर गिर गया। इसका मतलब ट्रैक्टर इसको खींच नहीं पाएगी। तो बच्चों, अब हमारा ट्रैक्टर तो ये गिर चुका है, इसकी बस की बिल्कुल नहीं है। अब बारी है हमारे छोटे वाले ट्रैक्टर की, लेकिन बड़े सी नहीं हो पाई। तो क्या ये छोटे वाला कर पाएगा, देखते हैं कि ये कर पाएगा कि नहीं। तो ये अपनी तरफ से पूरी ट्राई तो कर रहा है कि ये एरोप्लेन को खींच पाए, लेकिन ये अपनी जगह से हिल भी नहीं पा रहा है। और ये अपनी तरफ से फुल एफर्ट दे रहा है कि कुछ कर पाए। और ये क्या, आप देख सकते हैं ये तो हवा में भी आ गई है, और ये कुछ नहीं कर पा रहा है। ट्रैक्टर जस का तस है, और इससे कुछ नहीं हो रहा है। और एरोप्लेन अपनी जगह से नहीं हिल रही है। और ये क्या, ये तो हवा में भी उड़ जा रहा है इसको उठाने के लिए, लेकिन लास्ट में ये तो गिर गया, इससे भी कुछ नहीं हो पाया। अब बारी है हमारे मुन्ना ईवी जैक्सन भैया की। ये अपनी तरफ से ट्राई करेंगे कि एरोप्लेन को क्या ये खींच पाएंगे। और ये क्या, ये थोड़ा बहुत झटका तो दे रहे हैं, और एरोप्लेन को अपने जगह से थोड़ा हिला भी दिए हैं। और ये क्या, ये तो अपनी तरफ से ये भी फुल ट्राई कर रही है ना, लेकिन ये उसे भी अपने जगह से नहीं हिला पा रही है। और ये क्या बच्चों, ये क्या ईवी जैक्सन भी उठाते हवा में, और एरोप्लेन को थोड़ा सा बस खींचे, लेकिन ये क्या, ईवी जैक्सन वाले भैया तो खुद गिर गए। अब बारी है हमारी इस हरे वाले मॉन्स्टर ट्रक की। ये तीनों दल्ले तो गिर चुके हैं, अब बारी है हमारे हरे वाले ट्रक की, मॉन्स्टर ट्रक की। तो बच्चों, अब बारी है हमारे हरे वाले मॉन्स्टर ट्रक की। और ये क्या, ये तो अपनी तरफ से फुल ट्राई दे रही है कि उसको उठा पाए। और ये क्या, इसका आगे चक्का तो देखो कैसे उठे जा रहा है। और ये क्या, मुझे लग रहा है ये इसको खींच देगा, लेकिन ये तो इसे खींच ही है। और आप देख सकते हैं हमारे हरे वाले मॉन्स्टर ट्रक इसको खींच के दिखा दिए, जो बाकी गाड़ी नहीं कर पाए। और इस पैडी भी बीच में देखो कैसे आ गए, वो देखो। और ये क्या, ये ट्रक उसे खींच के ले गई और उसे अपने साथ ले जा रही है। आप देख सकते हो एरोप्लेन कैसे जा रहा है। तो बच्चों, आज हम लोग वीडियोस बनाने के लिए आए थे, और जहां हम लोग आके वीडियोस वगैरह बना रहे हैं वहां का व्यू कुछ ऐसा है, बहुत सुंदर नज़ारा है। और हमारे सारे खिलौने और बिस्किट्स वगैरह देखो कैसे पड़े हैं, आप लोग देख सकते हो। वो रही अपनी हरी वाली मॉन्स्टर ट्रक, ये रही अपनी BMW वाली कार, वो रही अपनी पीली ट्रक, और वो साइड वाली रही है फायर ब्रिगेड, और वो अपनी ग्रीन कार, और ये रही अपनी
मुन्ना माइकल ईवी जैक्सन भैया, और वो अपना हवाई जहाज जिसको हम लोग गरुड़ा 75 बोलते हैं, और वो रही अपनी थार, और ये रही स्पाइडी भैया, और वो रहे अपने कैप्टन अमेरिका, और ये रही अपनी मॉन्स्टर ट्रक, और ये रहा अपना बैग जिसमें हम लोग इन सारे खिलौनों को भर के लाते हैं और अपनी वीडियोस वगैरह शूट करते हैं। देखो ट्रैक्टर कैसे गिरा पड़ा है, और स्पाइडी भैया और कैप्टन अमेरिका कैसे गिरे पड़े हैं, और देखो बिस्किट्स कैसे बिखरे पड़े हैं, आप लोग देख सकते हो बच्चों।